जय श्री राम दोस्तों, मैं त्रिवेणी दत्त शर्मा, डीवीएम गुड्स कैरियर 4 साल से मान लीजिए मैं FR8 से जुड़ा हुआ हूँ। यहाँ से मुझे टाइमली लोड और किसी भी प्रकार की बैलेंस से रिलेटेड या एडवांस से रिलेटेड कोई समस्या नहीं आ रही है। ज्यादा से ज्यादा इस एप्लीकेशन से जुड़िए और देखिए इनकी सर्विस कितनी अच्छी है। सेकंड थिंग, जो इनका जो टीम वर्क है, टीम वर्क से रिलेटेड मैं ज्यादा खुल के तो नहीं बोल पाऊंगा। यहाँ की टीम इतनी सपोर्टिव है। यहाँ पे शाहनवाज जी हैं और इवेस्टी मैम है और एक जीनत जी हैं। मतलब लैंग्वेज इशू होने के बाद भी हमें ऐसा नहीं लगा कि हमारे साथ किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है या फिर कोई लैंग्वेज इशू हमारे सामने आया। उन्होंने हमारे को पूरा सपोर्ट किया है, साथ बैठ के हमारे को हर एक चीज समझाई, हर एक पॉइंट क्लियर किया है हमारा। तो मैं दोबारा फिर यही गुजारिश करूंगा कि आप सभी FR8 एक बार ज्वाइन करके देखिए, उसके बाद देखिए इनका रिस्पॉन्स कितना अच्छा है। ज्वाइन FR8, मजा आएगा।